सो गाइस फाइनली वेट इज़ ओवर। फाइनली 2 सालों की मेहनत के बाद फाइनली मेरे पास आ चुका है मेरा सिल्वर प्ले बटन। अभी मैंने इसको अनबॉक्स नहीं किया लेकिन काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट है मेरे को। चलो इसको अनबॉक्स करते हैं। ओके, और आपको भी दिखाएंगे कैसा लगता है। एंड हाँ, लास्ट में एक अनाउंसमेंट भी होने वाला है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना, ठीक है। चलो इसको अनबॉक्स करते हैं। लेट्स सी, आपके सामने अनबॉक्स करता हूँ मैं, ठीक है। ओके, वाओ। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे लेटर मिला है। फोकस फोकस फोकस, यूट्यूब की तरफ से एक लेटर है। एक सेकेंड मैं आपको पढ़ के बताता हूँ क्या लिखा है इसमें। ओके, डू यू रिमेंबर योर फर्स्ट सब्सक्राइबर एंड योर 100 और योर 1000 सब्सक्राइबर्स? Chances are good, and we know that you are definitely remember your 100,000 subscribers. Your fans may have found you while searching YouTube, learn about you through a friend, maybe you saw up recommended videos. ऐसे बहुत सारे लिखे हैं, मैं इसको आपको पढ़ के टाइम आपका निवेश करने वाला हूँ। आप चाहिए तो मैं इसका स्क्रीनशॉट दे दूँगा, आप देख लेना। बहुत कुछ लिखा हुआ है, तो अभी आप पढ़ लेना चाहते हो तो ओके। सो मेन चीज़ तो भी बाकी है ना मेरे दोस्त। ओके, मुझे ये भी दिखाया गया है कि उसके बाद ये रिकॉग्नाइज योर टीम, ये इसमें से दिखाया गया, आप लोग देख सकते हो, दिख रहा होगा तो ओके। एंड गाइस माय प्ले बटन, सिल्वर प्ले बटन, वाओ, आई लव दिस, वाओ, क्रेजी एक्सपीरियंस भाई, ओ माय गॉड भाई, क्या मस्त लग रहा है भाई देखने में। अवार्ड गोल्डन वाला भी आएगा, इसकी बात चिंता ना करो। लव। सो गाइस, हाँ, ये मेरा अनबॉक्सिंग है सिल्वर पेपर बटन की, छोटी सी अनबॉक्सिंग था। एंड हाँ गाइस, इस अनाउंसमेंट ये है कि अब मैं क्यों नए वीडियो लाने वाला हूँ। सो इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो कर लेना। एंड हाँ, मैं क्वेश्चन कमेंट में पूछ सकते हो आप लोग, या तो कम्युनिटी टैब में आप पूछ लेना। Thank you so much for watching guys. Bye. You and once again thank you for 100,000 subscribers. Bye.